सुप्रभात, नमस्कार, वेरी गुड एंड गोल्डन गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। साथियों, आज हम आपको ब्रीदिंग एक्सरसाइज बताने वाले हैं और ब्रीदिंग एक्सरसाइज में जो सबसे ही शक्तिशाली, ताकतवर, पावरफुल एक्सरसाइज है, यानी कि ऊर्जा का केंद्र है, इसका नाम है भस्त्रिका। आज हम भस्त्रिका प्राणायाम आपको करके दिखाएंगे। क्या फायदे इसके हैं, सावधानियां क्या क्या होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए साथियों, महर्षि पतंजलि ने प्राणायाम का वर्गीकरण किया है अष्टांग योग में, यानी कि उसका क्लासिफिकेशन किया है। एक वर्ग में रखा है। एक व्यक्ति को 7-8 प्राणायाम सबको करना चाहिए, हर व्यक्ति को उन्होंने बताया है। और अब पुनः सवाल ये उठता है कि पहले कौन सा प्राणायाम करें, फिर दूसरा प्राणायाम कौन सा करें, तीसरा कौन सा रखें। इस तरह से उन्होंने इसको एक क्लासिफाई किया है महर्षि पतंजलि ने। और हम ये भी जानते हैं और मेडिकल साइंस भी इस बात को मानती है कि हम बीमार कब होते हैं, हमारे अंग पीड़ित कब होते हैं, जिस तरह जब ऑक्सीजन की सप्लाई जिस अंग तक बाधित हो जाती है, यानी कि जिस अंग को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है, वो अंग हमारे बीमार हो जाते हैं, यानी कि रोगग्रस्त हो जाते हैं। तो साथियों, आज हम इसके लिए प्राणायाम की प्रथम प्रक्रिया भस्त्रिका आपको करके दिखाएंगे। और ये कैसे किया जाता है, इसकी टाइमिंग क्या है, सावधानियां क्या है, किसको नहीं करना चाहिए, ये सब कुछ आपको हम बताएंगे। और ये प्राणायाम अगर शक्ति की दृष्टिकोण से, ताकत की दृष्टिकोण से, जीवन रक्षा की दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो ये भस्त्रिका प्राणायाम समझ लीजिए कि एक कवच है, जीवन का कवच है हर व्यक्ति की। तो साथियों देखिए, ये भस्त्रिका प्राणायाम से हमें फायदे क्या होते हैं, सबसे पहले मैं इस पर फोकस करना चाहूँगा। देखिए, भस्त्रिका प्राणायाम से हमारे गले के रोग, बार बार होने वाला सर्दी जुकाम, साइनस, दमा, यानी कि कफ से संबंधित सारे रोग भस्त्रिका प्राणायाम से दूर होते हैं। और खास करके जिनको गले में टॉन्सिल है या टॉन्सिल के अतिरिक्त उनको कोई परेशानी गले की है, वो इस प्राणायाम से दूर होते हैं। और उसके बाद में यह प्राणायाम जिनको हाई ब्लड प्रेशर है, यानी कि उच्च रक्तचाप है, जो हृदय के रोगी हैं, उनको बहुत ही मध्यम गति से यह प्राणायाम करना चाहिए। और साथियों देखिए, खास करके ये आपको भी पता होगा, ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज है भस्त्रिका प्राणायाम। आप खुद अनुभव करें
कि बिना सांस लिए आप कितने देर तक जीवित रह सकते हैं, और मुश्किल से आप 1 मिनट बगैर सांस के रह सकते हैं, लेकिन अंदर से इतनी व्याकुलता और बेचैनी हो जाती है सांस को अंदर लेने के लिए कि आप परेशान हो जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ऑक्सीजन हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा है। और आपने हॉस्पिटल में देखा होगा कि जिनको ऑक्सीजन डिफिशियंसी हो जाती है, फेफड़ों में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तो हम ऑक्सीजन का सिलेंडर होता है, डॉक्टर उसे लगा देता है। तो आज इसी ब्रीदिंग एक्सरसाइज को कि ऑक्सीजन से हमारा फेफड़ा कैसे फुलफिल हो जाए और कैसे हमारे अंग प्रत्यंग को ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में मिलता रहे, तो आज हम यही सब आपको बताने वाले हैं। तो साथियों देखिए, ये भस्त्रिका प्राणायाम करने के लिए, हाँ, थोड़ी सी जानकारी मैं और देना चाहूँगा। भस्त्रिका प्राणायाम से फ़ायदा कैसे आपको होता है ये भी बताना चाहूँगा। देखिए साथियों, जब हम जनरल ब्रीदिंग करते हैं यानी सामान्य श्वास लेते हैं, तो इससे हमें हमारे फेफड़ों को 500 ml ऑक्सीजन मिलता है। लेकिन जब हम इसी को डीप ब्रीदिंग करते हैं यानी कि प्राणायाम करते हैं, तो 5000 ml ऑक्सीजन हमारे फेफड़ों को मिलने लगता है। तो अब आप अंदाज़ा लगा लें कि ये कितनी महत्वपूर्ण एक्सरसाइज है। और उसके बाद में आप लोगों को पता होगा, जो विज्ञान वर्ग के छात्र हैं, ये जितना भी ब्लड हमारे शरीर के अंदर है, ये फेफड़े में हमारे आता है, और फेफड़े हमारे उसको शुद्ध करते हैं। हमारे फेफड़ों का काम रक्त को शुद्ध करना है, और जब रक्त शुद्ध हो जाता है तो हमारे प्रत्येक कोशिका से को शरीर की प्रत्येक कोशिका को रक्त के द्वारा ऑक्सीजन मिलने लगता है। इस तरह आप इसके महत्व को समझिए। और अब मैं आ रहा हूँ कि आपके खास मुद्दे पर, जो ब्रीदिंग एक्सरसाइज है भस्त्रिका, इसको कैसे करना है। तो साथियों देखिए, भस्त्रिका प्राणायाम करने के लिए हम किसी भी ध्यानोपयोगी आसन में सबसे पहले बैठ जाते हैं। चाहे सुख आसन में आप बैठें या पद्मासन में बैठें, और अगर आप बिगिनर्स हैं, ये सब आसन सिद्ध नहीं हैं, तो आप सीधे पालथी मारकर बैठ सकते हैं। इस तरह चौकड़ी लगाकर बैठ सकते हैं, और इस तरह ज्ञान मुद्रा में आपकी ये होना चाहिए उंगलियां। और उसके बाद में शर्त ये है प्राणायाम करते समय कि आपकी जो बैकबोन है, स्पाइन यानी कि मेरुदंड, ये बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। और उसके बाद में इस तरह हम ध्यानोपयोगी आसन में बैठने के बाद दोनों नासिकाओं से सांस अंदर भरते हैं। और कहाँ तक भरना चाहिए? डायाफ्राम तक भरना चाहिए सांस को अंदर गहरा, क्योंकि डायाफ्राम के नीचे हमारे कोई अंग नहीं हैं जो वायु को एब्जॉर्ब करें। इसलिए सांस को गहरा डायाफ्राम तक भरना चाहिए, और इसका समय 2.5 सेकंड है। और उसके बाद में सहजता से इसको 2.5 सेकंड में सांस को बाहर छोड़ना चाहिए, और एक शिव संकल्प के साथ, प्रसन्नता के साथ, भावपूर्णता के साथ ये प्राणायाम करना है कि मैं जो नासिकाओं से अंदर सांस ले जा रहा हूँ, वो
इस ब्रह्मांड के सारे शुभ गुण मेरे अंदर निकल रहे हैं। और जब आप सांस को बाहर छोड़ें तो इस संकल्प के साथ यह कल्पना करें कि जितने भी अशुभ गुण हैं, व्याधियां हैं, दोष हैं, वो इन सांसों के साथ बाहर हो रहे हैं। तो आइए हम आपको करके दिखाते हैं भस्त्रिका प्राणायाम, ब्रीदिंग एक्सरसाइज, फेफड़ों को फौलादी बनाने वाला एक्सरसाइज आज मैं आपको बता रहा हूँ। और सबसे पहले जो योगाभ्यास करते हैं उनको ये भी बता दें कि प्रथम स्थान पर इस प्राणायाम को रखा गया है। सबसे पहले आपको भस्त्रिका प्राणायाम करना है, उसके बाद में आपको कपालभाति करना है, फिर बाह्य प्राणायाम करना है, अनुलोम विलोम करना है। इसके बाद फिर इस तरह क्रम से हम आपको सारे प्राणायाम देते जाएंगे साथियों। तो आइए हम करते हैं भस्त्रिका। ध्यानोपयोगी आसन में पालथी मार कर बैठ सकते हैं जो बिगनर्स हैं। उसके बाद में ये ज्ञान मुद्रा में सांसों को अंदर गहरा भरेंगे, बगैर रुके छोड़ देंगे। इस तरह साथियों भस्त्रिका प्राणायाम हम ध्यानोपयोगी आसन में बैठकर दोनों नासिकाओं से 2.5 सेकंड में सांस को अंदर गहरा भरते हैं। उसके बाद में बगैर रुके 2.5 सेकंड में ही इसको छोड़ देते हैं। यही भस्त्रिका प्राणायाम है। अब 2.5 और 2.5 सेकंड का मतलब हुआ एक आवृत्ति करने में 5 सेकंड आपका समय लगता है। अब उसके बाद में आप देख लीजिए 1 मिनट में ये 12 बार भस्त्रिका हो जाता है आपका। तो इस तरह भस्त्रिका प्राणायाम समझिए कि आपके शरीर के अंगों को सुरक्षित रखेगा। और ख़ास करके ये फेफड़ों के लिए प्राणायाम है। आपके फेफड़ों को ये बिल्कुल पावर हाउस बना देगा। ये भस्त्रिका प्राणायाम बहुत ही अद्भुत प्राणायाम है। हाँ, बस ध्यान ये देना है कि इसको सुबह सुबह खाली पेट करना है। और हमारी जो बैकबोन है वो एकदम सीधी होनी चाहिए। और इस प्राणायाम को संकल्प के साथ मात्र 1 हफ्ते आप करके देखें। इससे कुंडलिनी जागरण भी होता है और सारी व्याधियों का शमन हो जाता है। भस्त्रिका प्राणायाम से हमारे वात पित्त कफ ये सम हो जाते हैं और हम शुद्ध हो जाते हैं। और जब हम शुद्ध हो जाते हैं तो बिल्कुल बुद्ध हो जाते हैं। और जो बुद्ध हो जाता है वो भगवान हो जाता है। तो साथियों, बस आज की ब्रीदिंग एक्सरसाइज बहुत ही महत्वपूर्ण एक्सरसाइज है। इसको आप करते रहें और आपको
ये जीवन रक्षक वीडियो बराबर उपलब्ध होते रहें, इसके लिए आप वैदिक मंच बहराइच चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, जिससे स्वास्थ्य लाभ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाया जा सके। अब भस्त्रिका के बाद अगला वीडियो कपालभाति पुनः आपके लिए मैं समर्पित करूंगा। तब तक आप करते रहें भस्त्रिका प्राणायाम। सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स।